हाय दोस्तों, मैं जेनिफर नमस्ते इंडिया में आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अभी शाम के 6 बज गए हैं। मैंने सोचा खाना बनाने से पहले मैं आप सबों से थोड़ी बातें कर लूँ। आप सबों से बातें किए हुए काफ़ी दिन हो गया है दोस्तों। मैं काफ़ी दिनों से मैं ब्लॉग नहीं बना रही थी। कारण ये है कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी दोस्तों, और मुझे खांसी भी हो गया था। खांसी इतना बढ़ गया था कि जैसे मैं बोलने लगती हूँ तो खांसी ही खांसी निकलता था। इसीलिए मैं ब्लॉग नहीं बना रही थी दोस्तों। उसके बाद मेरी तबीयत में कुछ सुधार हुआ और मेरा खांसी भी थोड़ा डाउन हुआ, तो मैंने सोचा ब्लॉग शूट करूँगी। लेकिन फिर दूसरा प्रॉब्लम आ गया था दोस्तों, मेरा कैमरा काम नहीं कर रहा था। फिर मैं दिखवाई बनवाई, तो आज मैं ये ब्लॉग शूट कर रही हूँ दोस्तों। अभी भी मैं पूरी तरह से मैं ठीक नहीं हुई हूँ। खांसी कम हुआ है लेकिन पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है। मेडिसिन चल ही रहा है। अभी भी मैंने मेडिसिन लिया, उसके बाद ये ब्लॉग शूट कर रही हूँ ताकि बीच में मुझे खांसी ना आ जाए। खांसूँगी तो फिर आप सबों को अच्छा नहीं लगेगा ना दोस्तों। इसीलिए दोस्तों, मैं बहुत ही खुश हूँ दोस्तों। आप सब मेरे ब्लॉग्स देख रहे हैं और लाइक भी आ रहे हैं, और आप सबों का मुझे सपोर्ट भी मिल रहा है। मैं बहुत खुश हूँ दोस्तों। आप सबों को मैं तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ। ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए दोस्तों। मैं कोशिश करूँगी दोस्तों हर रोज़ अच्छे अच्छे ब्लॉग्स बनाने की। मैं पूरी कोशिश करूँगी। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए मुझे। आई होप आज का ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।